ਕੈਫੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕੈਫੇ ਦਾ ਨਾਮ ਬੜਾ ਯੂਨੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖਿੱਚੇ ਚਲੇ ਆਏ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਫੇ ਦੇ ਵੱਲ। ਅਤੇ ਇਹ 400 ਨਾਮ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਕੈਫੇ ਦਾ? ਅਸੀਂ ਨਾ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਆਪਾਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਸਪੀਤੀ ਵੈਲੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਹਿਮਾਲਿਆ ਕੈਫੇ। ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨਾ, ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਕੈਚ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਮੈਂ ਨਾ 8th ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਨਾਨੀ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਘਰ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਬਣਾ ਕੇ ਖਵਾ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਪਕੌੜੇ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਕੌੜੇ ਬੜੇ ਟੇਸਟੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਕੌੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਖਵਾਏ। ਉਹ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਬਲੈਸਿੰਗ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇਰਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੋਊਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਨਿਊ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਡ ਔਨ ਹੈਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਕੀ ਖਾਣਾ ਪਸੰਦ? ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਸਿਗਨੇਚਰ ਡਿਸ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮਸ਼ਰੂਮ ਮਲਾਈ ਮੋਮੋਸ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀ ਯੂਥ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਭੱਜਦੀ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਆ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਸੈਟਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜੀ ਉਹ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਲੈਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ, ਉੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਲੂੰਗੀ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ? ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ 30 ਤੋਂ 35 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਜਸਟ ਮਤਲਬ ਜਸਟ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ 30 ਤੋਂ 35 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ 'ਤੇ ਹੀ ਲਾ ਲਵਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ? ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਨੂੰ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਕੋਲ 4 ਪੈਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੋ ਆ ਬਾਹਰ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਕੁਝ ਅਜਿਹੇ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਮਿਸਾਲ ਕਾਇਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਕੈਫੇ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ 400। ਨਾਮ ਕਾਫੀ ਯੂਨੀਕ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦੀ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਵੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੀ ਕੁਝ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਕੈਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕੁਝ ਖਾਸ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਕਸਟਮਰ ਬੈਠੇ ਆ 400 ਕੈਫੇ ਦੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੂਡ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਾ। ਸੋ ਫੂਡ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਇਆ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਔਡਰ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਸਪਿਨਚ ਮੋਮੋਸ, ਬੜੇ ਟੇਸਟੀ। ਪਹਿਲੀ ਰਿਵਿਊ ਦੇਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਣਾ? ਬੜੀਆ ਮੈਮ, ਇੱਕਦਮ ਬੜੀਆ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੂਡ? ਹਾਂ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ, ਪਹਿਲੇ ਕਬ ਆਇਆ? ਅੱਛਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ? ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਆਫਿਸ ਮੇਂ ਇਹ ਰੌਲਾ ਪਾ ਦਿਆ, ਯਹਾਂ ਆਓ ਬੈਸਟ ਮੋਮੋਸ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ, ਚਾਈਨੀਜ਼ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ। ਬਹੁਤ ਟੇਸਟੀ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ ਆਪਣੇ ਫੂਡ ਟਰਾਈ ਕਰੋ, ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਸਟਮਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰਿਵਿਊ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਫੂਡ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਾ। ਸੋ 400 ਕੈਫੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਓਨਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜੋ ਗਾਹਕ ਆਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਸਟਮਰ ਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 400 ਕੈਫੇ ਦਾ ਜੋ ਖਾਣਾ ਆ ਟੇਸਟ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਮ। ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ? ਮੈਨੇ ਮੋਮੋਸ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕਰੇ ਔਰ ਚਿੱਲੀ ਪਟੈਟੋ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕਰੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਥੇ। ਇਹਨਾਂ ਹੋਲੀ ਕਾਹਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਨਹੀਂ, ਐਕਚੁਲੀ ਮੈਂ ਸਲੋ ਹੀ ਬੋਲਤਾ ਹੂੰ। ਹਾਂਜੀ, ਓਕੇ। ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਟੇਸਟ ਲੱਗਾ? ਨਹੀਂ, ਟੇਸਟ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਥਾ, ਜੈਸਾ ਮੈਮ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਨਾ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਟਰਾਈ ਕਰੋ। ਫਿਰ ਹਮਨੇ ਟਰਾਈ ਕੀਆ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੇਸਟ ਅੱਛਾ ਥਾ। ਟਰਾਈ ਕਰੋਗੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਓ। ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਟਾਈਮ ਹੀ ਆਇਆ ਹੂੰ ਅਬ ਦੁਬਾਰਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਕਲੀਗਸ ਆਏ ਥੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ, ਤੋ ਵੋ ਦੁਬਾਰਾ ਬੋਲ ਰਹੇ ਥੇ ਆਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਤੋ ਮੈਂ ਅਭੀ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤੋ ਕੇ ਸਾਥ ਆ ਗਿਆ। ਓਕੇ। ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੂਡ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਾ? ਮੈਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਤੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਫੂਡ? ਮੈਮ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟੇਸਟ ਅਤੇ ਕੁਆਲਿਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਆ ਕੇ ਟਰਾਈ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਰਿਵਿਊ ਦੇਣ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੈਫੇ 400 ਦੇ ਓਨਰ ਨਵਦੀਪ ਮੌਜੂਦ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ ਦੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਮੈਮ ਜੀ। ਕਿਵੇਂ ਹਾਲ ਚਾਲ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਜੀ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਮੋਰਿੰਡੇ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ ਰਸੂਲਪੁਰ, ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਕੈਫੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕੈਫੇ ਦਾ ਨਾਮ ਬੜਾ ਯੂਨੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖਿੱਚੇ ਚਲੇ ਆਏ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਫੇ ਦੇ ਵੱਲ। ਅਤੇ 400 ਨਾਮ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਕੈਫੇ ਦਾ? 400 ਬਸ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਡਿਸ਼ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ 400,
तो अपन सगा कि एक यूनीक जहा नाम रखना है ना चाइनीज़ के नाल टच होवे फिर वो हिसाब न आप मोल्ड करके वाला नाम रख लिया 400 असी ना लास्ट ईयर आप गए थे स्पीति वैली ठीक है काजा दे विच एक बहुत सोहना रेस्टोरेंट हैगा उसका नाम हैगा हिमालय कैफे उत्थों मैं इंस्पायर हुई सी ये जिहड़ा कंसैप्ट हैगा असी जिहड़ा लैके आए ना उत्थों असी कैच करके लेके आए हैं सारिया चीज़ा सो उत्थे ये वाली जिहड़ी असी सारिया अपने मेन्यू दे विच रखिया डिशेस वो सारिया ऐड ऑन हैगे उत्थे भी ते इत्थे भी हाँ जी उस चीज़ ने इंस्पायर किया। अच्छा वैसे उद्दा पूछे तुसी अपनी लाइफ च होर की कुछ करदे हो मतलब ये तो कैफे है मतलब शेफ हो या कुछ होर भी कर नहीं नहीं मैं शेफ भी हाँ तो नाल नाल मैं उन्होंने तैयारी भी करवाई वैसे तो मैं मेडिकल स्टूडेंट हैगी हाँ मैं नर्सिंग की हुई हैगी हाँ जी मैं पहला GNM की फिर उस तो बाद BSC नर्सिंग की कहते सके कि GNM का घट स्कोप है उस तो बाद BSC कर लो पर BSC भी कर ली पर पंजाब दे विच मेडिकल दी बिल्कुल भी स्कोप नहीं है ना मतलब कर लें इन्हें पैसे 4-4, 5-5 लाख रुपया ला के अपने पेरेंट्स अपन करवाने पर पंजाब गवर्नमेंट सैलरी बिल्कुल भी नहीं दी है मतलब वैकेंसीज खोल दी नहीं है जब आप प्राइवेट चले जाइए तो प्राइवेट वही 7-8 हज़ार रुपया पे देने है ना सो बड़ा मन दुखी होंगे कि साढ़े पेरेंट्स ने साढ़े उत्ते इन्ने पैसे लाए है ना तो फिर अपन जी सैलरी हैगी बिल्कुल भी नहीं मिलती पई हैगी सो इस करके मैं बड़ी निराश हुई फिर मैं डिसीजन लिया फॉरन जाने का है ना तो मैं अपने एक मिनट पानी नहीं इतना हो जाएगा ना घट हाँ उस तो बाद मैं डिसीजन लिया फिर फॉरन जाने का है ना फिर उत्तर आ रन कर बहुत सारिया चीज़ा उस तो बाद फिर मैं डिसीजन लिया फॉरन जाने का मेरे अपने काफ़ी सारे फ्रेंड्स मेरे उत्ते है कैनेडा मैंने वो कहें सारे कि तुम एक बार ट्राई कर लो इतने का है ना फिर मैं ट्राई किया फिर मैं उन्होंने गलबात की कि किदा करना चाहिए है ना तो वो सारे कहें जो तुम इतने नर्सिंग की जॉब ही करनी है तो थोड़ा RN क्लीयर करना पैना है मैं RN का भी टेस्ट देता वो भी मेरा क्लीयर हो गया पर मेरे दिमाग के ये भी चलता पाया कि मैं अपना खुद का एक बिजनेस भी करना है क्योंकि मैं शुरू तो ना बहुत फूडी हाँ तो मैं ना खुआना बहुत पसंद है मैं ना 8th class के सी तो मेरी नानी आए हुए थे घर तो मेरे नानी कहते तू कुछ ना बना के खवा तो मैंने ना पकौड़े बनाने का बड़ा शौक सगा शुरू तो ही तो मैं पकौड़े बड़े टेस्टी बनाती सी तो उस तो बाद मैं उन्होंने पकौड़े बना के खवाए वो इन्ने ज़्यादा खुश होए ना तो उन्होंने मैंने उदो ब्लैसिंग दी सी कि एक दिन तेरा बहुत व्डा रेस्टोरेंट होगा मतलब वो ब्लैसिंग सच हाँ सच्ची सच्ची तो बाकी मेरी सारी फैमिली बहुत फूडी है मेरे पापा मम्मी है ना मेरे पापा तो एक्सपायर हो गया लास्ट ईयर हाँ जी तो अपना बस तो मैं फिर मेरा मन सगा कि मैं रेस्टोरेंट अपना ओपन करा सो अज मेरा ड्रीम जोड़ा है कंप्लीट हो गया है बहुत अच्छा रिस्पोंस आ रहा है कस्टमरस का बहुत ज़्यादा वधिया हाँ जी थोड़े मेन्यू की गल करिए तो इस चीज़ा एड ऑन है तो सब तो वध लोग की खाना पसंद कर सब तो वध लोग जोड़े है प्यार करते पे हैं वो करते हैं साड़ी जी मेरी सिग्नेचर डिश हैगी स्पैशल मशरूम मलाई मोमोज नचुअल एक दिन ना वो स्टोरी भी हैगी एक और स्टोरी यह है कि एक दिन असी सब्जी बनाई सी घर मशरूम की क्रीमी मशरूम की तो सानू लगे कि बहुत टेस्टी है सारे ने बहुत पसंद की वो वाली डिश है ना तो उस तो बाद अपना असी सोचा कि इन मोमोज़ के क्यों ना लेके आईए है ना तो फिर असी मोमोज़ बना के सेल किया और बहुत ज़्यादा कैंट रिस्पोंस मतलब इन्ना पसंद करते पे हैं लोग बहुत ज़्यादा सच्ची टचवुड अज साडे इस रेस्टोरेंट ओपन होए नू दो हफ्ते हो जाएंगे इस सैटरडे 2 हफ्ते हो जाएंगे पर कस्टमर ने इन्ना ज़्यादा प्यार दिता है ना तो मतलब बहुत कैंट ब्लैसिंग मैंने लगता कि रब दिया मैंने बहुत कैंट ब्लैसिंग ने जिहड़ियां इन्नी छेती एक है ना ब्रांड नूं स्टैबलिश करना है ना खड़ा करना बहुत वड्डी है ना हर एक कुड़ी वास्ते स्पैशली कुड़ी वास्ते बड़ा टफ हुंदा है ना मेरे हसबेंड की मैंने बहुत सपोर्ट आ हाँ जी वो भी लिरिक्स राइटर्स ने होर उन्होंने बहुत सारे काम है ना तो उन्हां कोल बिल्कुल भी टाइम नहीं हुंदा पर उन्होंने सपोर्ट करते हैं मैंने हमेशा हेल्प करते रहने कि नहीं तू इतें भी इदा भी कर सकती हाँ तू इदा भी कर सकती है सो उन्हें सपोर्ट के नाल तो बाकी मेरे घरद की सपोर्ट हैगी है बहुत ज़्यादा तो बस वाहेगुरू की ब्लैसिंग तो सब तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी है ना उन्होंने ब्लैसिंग के नाल ही मैं इतने तक पहुँची हाँ बहुत अच्छा जिमें अजकल देखिए ना जिमें तुम्हें क्या भी मैं फॉरन जाने का भी सोचा सगा बट अजकल जी यूथ है वो तो भजदी बाहर वालों भी आप जाना है उसे जाके आप कर लेना सैटल हो जाना ये वो फिर औखा नहीं होगा डिसीजन लेना भी नहीं भी इतने बाहर जाना ज़्यादा वधिया उत्थे ज़्यादा वधिया जिंदगी हो सकती है ज़्यादा पैसे कमा लूँगी शायद मैं वो किवें मन दे विच आया भी नहीं बाहर नहीं जाना इतने रह के बिजनेस मैं वधिया कर सकता क्योंकि एक्चुअली मेरे जो फ्रेंड सर्कल आ ना वो सारा वधिया बिजनेस है उन्हों का तो उन्होंने देख के भी मैं इंस्पिरेशन मिली कि आप उरे क्यों नहीं कर सकते है ना आप बाहर कैनेडा 30-35 लाख रुपया ला के आप उत्थे एक जस्ट
मतलब जस्ट रहन वास्ते कह सकते कि रहन वास्ते जा रहे हैं जस्ट स्टडी करने वास्ते जा रहे हैं तो उस तो बाद अलग तो खर्चे भी हैं है ना किन्ने सारे खर्चे आ तो अपन मतलब 2 to 3 years लग जाएंगे उत्ते सैटल होने वास्ते ठीक है तो उस तो बाद फिर मैं सोचा कि 30 to 35 lakh रुपया जो मैं अपने इस रेस्टोरेंट से ही ला लवा तो इन कि व्डा लैके जा सकती हाँ है ना तो फिर असी बार वाला जो सा प्लैन से अपन कैंसल करता कि हाँ चलो ठीक है घूम चले जावे है ना तो बट असी इतें ही अपनी कंट्री के रह के अपने पंजाब रह के अपने पंजाब को अच्छा ग्रो करा एक रैपूटेटड जो सा ब्रांड है उन्होंने रैपूटेटड बनावे है ना तो वधिया बनावे सो मेरा ये डिसीजन बहुत वधिया मैं सारे ने बहुत एप्रीशिएट किया इस ब्रांड वास्ते और सारे मैं बहुत सपोर्ट करते मेरा फ्रेंड सर्कल बहुत वधिया आया जो मैं सपोर्ट करता है ना बाकी मैं तुम्हें दसिया है कि मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव है ना सो अज के टाइम के इन्ना कैंट फ्रेंड सर्कल भी मिलना बहुत है ना दी गल अजक मतलब मैं बहुत वधिया मिले टचवुड हाँ जी तुहाडे रेस्टोरेंट के किन्निया डिशिज है टोटल साढ़े डिशिज काफ़ी सारिया हूँ मैं कैलकुलेट तो नहीं की है ना साढ़े इटालीयन भी है चाइनीज़ भी है जिदा इंडियन के थोड़ी बड़ी टच इंडियन के भी है साडा जो नाम है ना चार सू रेस्टोरेंट का आप नाम रखे चार सू है ना तो यदा मतलब है 4 directions चार दिशावां असी सोचे कि आने वाले टाइम जी साड़ी होर आउटलेट्स खुल रहे हैं तो खुलनगे है ना उन्होंने आप सारे टाइप के डिशिज लेके आवेंगे जिदा साउथ इंडियन हो गया चाइनीज तो ऑलरेडी है ही आ इटालियन होर सारी डिशिज लेके आवेंगे सो साडा ये बहुत वड्डा प्लैन है आने वाले फ्यूचर के चाइनीज जिहड़ा तुहाडा वैज खाना जो भी है लोग पसंद करते तो मतलब मैं लगता हम बाकियों को बाहर जा ही नहीं देना सारे ने कहना इधर ही आओ अ साउथ भी असं दे रहे हैं और बाकी सारी चीज़ा असं दे रहे हैं अभी प्रोमिस करते हैं सब ना कि पूरे ट्राई सिटी के इदा के मोमोज कितों भी नहीं मिलेंगे तुम ट्राई कर लियो तुहाडी परसनल फेवरेट मेरे जूसी मोमोज ने तो जे मेरे अपने खुद सिग्नेचर डिश है स्पैशल मशरूम मोमोज वो भी मेरे बहुत फेवरेट ने दोनों मोमोज मेरे बहुत फेवरेट ने हाँ जी जो जूसी वैज ने साउ जो सा अपना शैफ हैगा उन्हें सानू बना के खवाए थे वो मैं बहुत ज़्यादा वधिया लगते वो तो जो मेरे आपदे है वो भी मैं बहुत वधिया लगते हैं थोड़ी रेस्टोरेंट की टाइमिंग की है तो कि दिन तुम बंद रखते भी असं बंद नहीं रखते क्योंकि स्टार्टिंग है जो है ना तो सुबह तो 11 तो लैके रात 11 तक सा रेस्टोरेंट है जो ओपन रहता है बट आने वाले टाइम अभी 24 hours करा हाँ जी अजे थोड़ी जी मैन पावर की थोड़ी दिक्कत आ रही है ना अजे थोड़े रेस्टोर मतलब शैफ वगैरह जो छुट्टी देने जो सारे मतलब होंगे इन्हों के शैफ वगैरह वो सारे गए हुए हैं तो जो वो आते हैं फिर आप 24 hours कर देंगे अपना रेस्टोरेंट बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच सो अज आए सी असी चारसू कैफे जो कि मोहाली दे विच है तो इतने बहुत सारे डिशिज तुसी वेख सकते हो कि चाइनीज़ डिशिज है तो नाल दी नाल उन्हां दे वल्लों कहा गया भी इंडियन टच भी दिता जाएगा साउथ जिहड़ा कुजीन है वह भी इस दे विच ऐड होगा सो मैनूं उम्मीद है तुहानूं उन्हां दी गल सुन के भी वधिया लग्या होगा क्योंकि उन्होंने एक फैसला जो लिया है बाहर ना जाके इत्थे रह के काम करन दा एक बहुत वड्डा फैसला हुंदा है जो कि कोई कोई ही लै पाता है तो इस नाल ही मैनूं यानी कि सोनिया दे इजाजत ते तुसी जुड़े रहो दैनिक सवेरा दे नाल देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवेरा टीवी यूट्यूब फेसबुक इंस्टाग्राम एक्स और व्हाट्सएप चैनल पर